आसंतु नजर पकाइबा आजि दिनर किछि गुरुत्वपूर्ण खबर उपरे। प्रथमे रहिछि हेडलाइन्स। आजिठु कमिब वर्षा। फकीरमोहन विश्वविद्यालय कैंपस रे दुष्कर्म उद्यम अभियोग। सहकारी प्रोफेसरଙ୍କ पत्नी को दुष्कर्म उद्यम। कमाओ छात्र छात्री बस्तानी बोझ। डीईओ को ओसेपार कड़ा निर्देश। छात्री को विज्ञान शिक्षकों असदाचरण। 15 छात्री लिखित अभियोग आधार में शिक्षकों को उठाई नेला पुलिस। पुरी बलंगा छात्री पोड़ीजा घटना। कोर्ट रे पीयूषी बयान रेकर्ड। युद्ध विरति पाई राजी हेले थाईलैंड और काम्बोडिया। घोषणा कले अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप। एयर इंडिया दुर्घटना। 166 पीड़ित परिवार को 25 लाख टंकार अंतरीण क्षतिपूरण। 2 ट्रक मध्य मुहांमुही धक्का। 3 मृत 2 गुरुतर। हरिद्वार मनसा देवी मंदिर रे बड़ अघटन। दला चकटारे 6 मृत। स्त्री अश्लील भिडियो भाइराल। स्वामी गिरफ। आसंतु नजर पकाइबा संपूर्ण खबर उपरे। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर उपकूल पश्चिमबंग और बांग्लादेशर संलग्न अंचल उपरे सृष्टि होइथिबा लघुचाप गतकाली उपकूल पश्चिमबंग एवं उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एवं बांग्लादेशर संलग्न अंचल उपरे केंद्रीभूत होई अवपातर रूप नैथिला। यह आज पश्चिम दिग को गति करी उत्तर छत्तीसगढ़ और संलग्न झारखंड उपरे रही। यह धीरे धीरे उत्तर छत्तीसगढ़ और पूर्व मध्य प्रदेश दे पश्चिम दिग को गति करिवो। रविवार सुधा दुर्बल होई एक स्पष्ट चिन्हित लघुचाप क्षेत्र में परिणत हेबार संभावना रही। एहार प्रभाव में आसंता काली वर्षार परिमाण कम रहिबो बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु कहा जाइछि। पाणीपाग केन्द्रर सूचना मुताबक आसंता काली बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल केन्दुझर और मयूरभंज आदि जिलार गोटे 2टी स्थान में घंटा प्रति 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा सह वज्रपात सह वर्षा होई पारे। एणु एही सबु जिला पाई येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग केन्द्र। एहा परे राज्य में मौसुमी जनित हालका वर्षा जारी रही पारे। तेबे आसंता काली मध्य समुद्र अशांत रहिबार संभावना थिबारु ओडिशा उपकूल और एहार आखपाख अंचल पश्चिमबंग और बांग्लादेश उपकूल में मत्स्यजीवी को प्रवेश न करने को परामर्श दिया जाइछि। परवर्ती खबर। फकीरमोहन विश्वविद्यालय कैंपस रे दुष्कर्म उद्यम अभियोग। सहकारी प्रोफेसरଙ୍କ पत्नी को दुष्कर्म उद्यम अभियोग। घरे एकुटिया थिबार सुजोग नहीं दुष्कर्म उद्यम। गैस मरामती नारे घरे पशिथिबा अभियोग। दुष्कर्म उद्यम करिथिबा युवक थाना रे अटक। नीलगिरी अंचलर जड़े युवक नारे अभियोग। एफएम कॉलेज रे जड़े छात्री आत्महत्या घटना पर सारा राज्य राजनीति रे हईचई सृष्टि होइथिला। कॉलेज रे किभली जड़े प्रोफेसर छात्री को मानसिक निर्यातना देउथिले ताहा सामना को आसीथिला। एबे एही घटना पुणी बालेश्वर चांचल्य सृष्टि करिछि। परवर्ती खबर। कोमलमती पिला माने अधिक ओजनर बस्तानी नहीं स्कूल जाई पारिबेनी। एथिपाई 2019 मसीह विद्यालय और गणशिक्षा विभाग पक्षरु निर्देशनामा जारी करा जाइछि। हेले एबे भी यही नियम उल्लंघन हेउछि। छात्र छात्री अधिक ओजनर बस्तानी धरी स्कूल जाउथिया बेले शिक्षक ए दिगरे आदौ ध्यान देउनाहांती जहाकु नेई बारंबार अभियोग हेउछि। 2024 रे ओएचआरसी रे जड़े मानवाधिकार कर्मी मध्य ए नहीं मामला रुजु करथिले। तेणु विद्यालय और गणशिक्षा विभागर निर्देशनामा 5707/80/3 2019 को कड़ाकड़ी भाव में पालन करने को ओसेपा राज्य प्रकल्प निर्देशक कहते।
राज्य थिबा समस्त सरकारी सहायता प्राप्त एवं घरोई विद्यालय गुड़िक एही नियम मानिबाकु बाध्य। सेमाने की पदक्षेप नेले ताहा ओसेपाकु 3 दिन मध्यरे जणाइबाकु समस्त डीओ माननकु निर्देश दिया जाइछि। स्कूल को अधिक ओजनर ब्याग न नेबाकु निर्देशावली रहिछि। उक्त निर्देशावली कहूछि प्रथम और द्वितीय श्रेणीर छात्र छात्री 1.5 केजी ओजनर ब्याग नहीं स्कूल जिबे। तृतीय रु पंचम पर्यंत 2 रु 3 केजी, षष्ठ और सप्तम पाई 4 केजी, अष्टम और नवम पाई 4.5 केजी एवं दशम श्रेणीर छात्र छात्री बही खाता सह ब्यागर ओजन 5 केजी रहिबा उचित। परवर्ती खबर, विद्यालयर छात्री माने शरीर में हाथ मारिबा सह घर को शोइबाकू डाकुथिले। ए नहीं काहारी को कहिले परीक्षार नंबर काटिदेबाकू धमक देउथिले। 50 रु अधिक छात्री को विज्ञान शिक्षक एभली असदाचरण करिबा घटना केन्द्रापड़ा जिला राजनगर अंचल में चांचल्य खेलाई देइछि। संपृक्त शिक्षकों कला कारनामा संपर्क में 15 जन छात्री अभियोग करिबा परे तांकु पुलिस उठाई नेछि। अभियोग मुताबक तालचुआ सामुद्रिक थाना अंचल में एक सरकारी उच्च माध्यमिक विद्यालयर विज्ञान शिक्षक अमर प्रसाद मल्लिक विद्यालयर छात्री मानक सहित खराब व्यवहार करि आसुथिले। गतकाली 7 जन सप्तम श्रेणी छात्री को असदाचरण करने संपर्क में अभियोग होइथिला। जड़े छात्री कांदी कांदी ए कथा शिक्षयित्री को जणाइथिला। केन्द्रापड़ा जिलापाल बैठक को जाइथिबा प्रधान शिक्षक को शिक्षयित्री जनक ए नहीं फोन रे अवगत करथिले। आज समस्त शिक्षक शिक्षयित्री विद्यालय परिचालना कमिटी 2टी पंचायतर सरपंचक सह अभियोग करिथिबा छात्री अभिभावक विद्यालय रे पहुंची थिले। सेमानक उपस्थिति रे छात्री मानकु अभियोग संपर्क में पचरा जाइथिला। परवर्ती खबर, पुरी बलंगा छात्री पोड़ीजिबा घटना। नाबालिका पोड़ी घटना जेएमएफसी निमापड़ा कोर्ट रे हाजर हेले पीड़िता पिउसी सांगक सह अन्य 2 पड़ोशी। समस्त बयान रेकर्ड करा जाइछि। बीएनएस धारा 183 रे बयान रेकर्ड होइछि। सेपटे घटना को बीतिला 9 दिन हेले एबे भी पुलिस रो हाथ खाली। 30 रु अधिक लोकों को पुलिस पचरा उचरा करि सारिछि। किछि गुरुत्वपूर्ण तथ्य मध्य मिलिथिबा कहिसंती पुरी एसपी। हेले अभियुक्तों निकटरे पहुंची पारिनी पुलिस। समस्त बयान को आधार करी विभिन्न दिग को नहीं पुलिस तनाघना चलाइछि। शुक्रवार दिल्ली एम्स रे पीड़िता बयान रेकर्ड करि सारिछि क्राइम ब्रांच। पूर्वरु भुवनेश्वर एम्स रे मध्य पुलिस पीड़िता बयान रेकर्ड करिथिला। तेबे ए 2 बयान भितरे तालमेल रहु नथिबा पुलिस कहिछि। बयान रे फरक रहुथिबारु पुलिस रो तदंत रे अडुआ बढ़िछि। सत कौन ए पर्यंत पुलिस बाहर करि पारि नाही। परवर्ती खबर, युद्ध विरति पाई राजी होइछंती थाईलैंड और काम्बोडिया। अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप शनिवार राति रे एही घोषणा करिछंती। उभय देश एकाठी बसी कथबार्ता पाई राजी होइथिबा ट्रंप घोषणा करिछंती। एही 2 पारंपरिक देश मध्यरे गत 3 दिन हेबो युद्ध जारी रहिछि। जेउथिरे उभय देशर 30 जन प्राण हराइछंती आउ 1,30,000 लोक विस्थापित होइछंती। थाईलैंड सह निशर्त अस्तविरति पाई काम्बोडिया अपील करिथिला। थाईलैंड मध्य आलोचना प्रस्ताव देइथिला। तेबे 2 देश मध्यरे अमेरिका मध्यस्थता करी उभय थाईलैंड और काम्बोडिया युद्ध विरति पाई राजी होइथिबा ट्रंप कहिछंती। ट्रंप उभय देशर प्रधानमंत्री सहित पृथक पृथक भावे आलोचना करिछंती। परवर्ती खबर, एयर इंडिया शनिवार दिन घोषणा करिछि जे गत मासरे अहमदाबाद रे घटिथिबा भयावह विमान दुर्घटना AI-171 रे
मृत 166 जनक परिवार को अंतरीण क्षतिपूरण स्वरूप 25 लाख टंका प्रदान करा जायछि। एही दुर्घटना रे 229 जन यात्री मध्यरु 147 जनक परिवार एवं दुर्घटना स्थल रे मृत 19 जनक परिवार को एही राशि दिया जायछि। एहा सहित आउ 52 जनक आवश्यक डॉक्यूमेंट जांच करा जायछि एवं सेमानक परिवार को शीघ्र एही क्षतिपूरण राशि प्रदान करा जिवो। एयर इंडिया एक विबृत्ति रे कहिछि जे आमे AI 171 दुर्घटना रे प्रभावित परिवारक सहित एकजुट होई रहिछु। आमे सेमानक दुखरे सामिल एवं एही कठिन समय रे समस्त संभाव्य सहायता प्रदान पाई प्रतिबद्ध। एही अंतरीण क्षतिपूरण तुरंत आर्थिक आवश्यकता पूरण पाई प्रदान करा जायछि एवं एहा अंतिम क्षतिपूरण समन्वय करा जिवो। परवर्ती खबर खोर्धा बलांगीर जातीय राजपथर दशपला थाना टाकेरा घाटी निकटरे मर्मन्तुक दुर्घटना। 2 ट्रक मध्यरे मुहांमुही धक्का होई 3 जनक मृत्यु होइथिया बेले 2 जन गुरुतर होइछन्ति। गुरुतरंकु दशपला मेडिकल रे भर्ती करा जायछि। दशपला पटु एक ट्रक रे फिटिकिरी लोड होई जाउथिया बेले बौद्ध पटु आसुथिबा एक ट्रक रे चून लोड होइथिला। टाकेरा घाटी निकटरे हठात एक कुकुर रास्ता ऊपर को आसी जिबारु 2 ट्रक ताकू रक्षा करने को जाई मुहांमुही धक्का होई रास्ता कड़कू ओलटी पड़िथिला। अग्निशम कर्मचारी घटनास्थल को जाई 3 जन को उद्धार करी दशपला मेडिकल को पठाइथिले। सेठारे डाक्तर जन को मृत घोषणा करिथिया बेले अन्य 2 जन गुरुतर अवस्था चिकित्सित हेउछन्ति। ट्रक रे एबे भी 2 जन मृत अवस्था चापी होई रहिछन्ति। परवर्ती खबर उत्तराखंड हरिद्वार रे थिबा मनसा देवी मंदिर रे बड़ अघटन घटिछि। दला चकटा घटी 6 जनकर मृत्यु होइछि। अनेक आहत होइथिबा खबर मिलिछि। आहतंकु चिकित्सा पाई हॉस्पिटल रे भर्ती करा जाइछि। सकाळु सकाळु दर्शन पाई श्रद्धालुंक प्रबल भीड़ जमीथिला। ए नै दला चकटा परिस्थिति उपजी थिला। घटनास्थल रे उद्धार कार्य जारी रहिछि। पुलिस और प्रशासनिक टीम घटनास्थल रे पहुंची। गढ़वाला डिविजन कमिशनर विनय शंकर पांडे ए नै सूचना दैछन्ति। घटना रे मजिस्ट्रेट तदंत नहीं निर्देश दैछन्ति मुख्यमंत्री। एहा सहित मृतकंक परिवार को 2 लाख टंका एवं आहतों को 50,000 टंका लेखाएं सहायता राशि घोषणा होइछि। दुर्घटना को दुख प्रकाश करिसंते राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। परवर्ती खबर स्त्री को अंतरंग वीडियो सोशल मीडिया रे भाइराल करिबा अभियोग रे नालको थाना अंचलर दीपू साहू को शनिवार पुलिस गिरफ्त करिछि। 2 वर्ष तले दीपू प्रेम विवाह करथिले। किछि दिन हैला यौतुक दाबी को नहीं दंपति भितर विवाद लगी रहिथिला। दीपूंक स्त्री बापघर को फेरी आसीथिले। एथिरे उत्क्षिप्त होई दीपू स्त्री अंतरंग वीडियो सोशल मीडिया रे भाइराल करथिले। अभियोग पाई थाना अधिकारी गंगाधर बेहेरा एवं एएसआई सुब्रत कुमार पाढ़ी छत्तीसगढ़ अभियुक्तों को गिरफ्त करिथिबा थाना अधिकारी गंगाधर सूचना दैछन्ति।